आपके सामने है दुनिया का सबसे छोटा कुत्ता और इसे ग्रासिया के नाम से जाना जाता है। ग्रासिया नाम के दुनिया के सबसे छोटे इस कुत्ते की लंबाई महज 6 इंच है और इसका वजन 170 ग्राम है। आपको बता दूं कि ग्रासिया का नाम दुनिया के सबसे छोटे कुत्ते के रूप में गिनीज बुक में भी दर्ज किया जा चुका है। तो यह है दुनिया का सबसे छोटा कुत्ता। आई होप यू लाइक दिस। ऐसे ही और भी फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।